भगवंत मान जड़े ने वो इसलिए निकलन लगे ने मोहल्ला क्लीनिक तुसी देख पा रहे हो गड्डी उन्होंने निकल चुकी है मोहल्ला क्लीनिक दा दौरा करन तो इत्थे आए सी मोहल्ला क्लीनिक फेज 5 मोहाली जो बनाया जा रहा है उनका मुआयना करन उनका जायजा लेन जो है वो पहुंचे सी इत्थे भगवंत मान बारी सुरक्षा व्यवस्था पुलिस व्यवस्था तुसी देख पा रहे हो पूरा सिस्टम जो है इत्थे पुलिस दा वो लगाया गया है और गड्डियां दा पूरा काफिला जो है हुण इत्थों निकलता दिखाई दे रहा भगवंत मान इतों निकल के गए ने हुणे और इत्थे लोकां दी सहूलियत लई महला क्लीनिक जिहड़ा बनाया जा रहा तो नज़ारा दिखावांगा कि भी कीड़ी जगह है इत्थे आम आदमी क्लीनिक फेज 5 मोहाली ये वो जगह है जिथे आम लोगों लई एक जिहड़ा क्लीनिक बनाया गया है आम आदमी पार्टी वालों उनका मुआयना करन वास्ते पहुंचे सीगे भगवंत मान सीएम सूबे दे और तुसी देख सकते हो बहुत बड़े लेवल ते गल करांगे सेहतमंद पंजाब दे लई अज दे देखे गए है इहदे मॉडल नु देखे गए है चेकिंग करके गए किदां दा बन देखो मुख्यमंत्री जी खुद आके देखे गए है और साडी भी ड्यूटी है एमएलए साहब है मौके से मैं आया इस करके आए भी इदा के मॉडल पूरे पंजाब 75 तो शुरू होने हैं और पूरे पंजाब जिते जिते जिन्हें जिन्हें लोड़ थी उन्हें बन जा रहे हैं सेहतमंद पंजाब और नरोग पंजाब एक मुख्यमंत्री का नारा सगा कह के कलवंत जी अज शुरुआत तोड़े एरिए तो की हैगी तोड़े पहला हलका तोड़ा सी किनू कह रहे हैं मैं तो इसके लिए बड़ा धन्यवाद दिया मुख्यमंत्री साहब दा इधर दे किसान मंत्री साहब भी जिंपा जी आए हुए ने भाई शुरुआत जिहड़ी ओ मोहाली तो होण जा रही है मोहल्ला क्लीनिक दी आम आदमी पार्टी ने जिहड़े वादे कीते सी लोकां दे नाल ओ एक एक करके जिहड़े पूरे कीते जा रहे ने इह ऐलान ही नहीं है बल्कि सच्चाई दे विच जिहड़ा तुहाडे सामने पूरा होण जा रहा है सारे जिहड़े जिन्ने भी वादे ने ਇਹ ਜਿੰਦੇ ਵੀ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 5 ਸਾਲ 'ਚ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵੀ ਐਸੀ ਗਰੰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਤੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਚੁਣਿਆ ਉਹ ਸਾਡਾ ਮੋਹਾਲੀ ਇਹ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਆ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਕੁਲਵੰਤ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਜਥੇਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਾਤੀ ਸੂਚਕ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਔਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿ ਲਈਏ ਕਿ ਐਸਜੀਪੀਸੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਇਹਨਾਂ ਬਿਆਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਅਸਲ 'ਚ ਧਾਰਮਿਕ ਮਸਲਾ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਰ ਇਹ ਮਾਈਕ ਤੋਂ ਦੇਖ ਉੱਪਰ ਚੜਾ ਜੇ ਸ਼ੋਅ ਦੀ ਵਿਰੋਧਾ ਪੈਂਦਾ ਬੇਟੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਦੇਖਣ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਅੱਜ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਹੀ ਚਲਾਨ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਫਾਈ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਬਾਹਰ ਕੂੜਾ ਸੁੱਟਿਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਦੇਖੋ ਇਹ ਤਾਂ ਸਫਾਈ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਵੀ ਮਤਲਬ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਉਹ ਇੱਕ ਬਰਾਬਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਕੱਟਿਆ ਗਿਆ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੋਠੀ ਆ ਉਹ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦੇ ਹੀ ਉਹ ਏਰੀਆ ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਦੇ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਬਿੰਦੂ ਪਰ ਉਹ ਬਿੰਦੂ ਕੈਮਰੇ ਨੂੰ ਬਟ ਇਹ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜਿੰਪਾ ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਵਿਧਾਇਕ ਇੱਥੇ ਦੇ ਨੇ ਨਾਲ ਨੇ ਔਰ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇਜ਼ਹਾਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਜੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਇੱਕ ਇਜ਼ਹਾਰ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਜੋ ਹੈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕਲੀਨਿਕ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਬਾਨਗੀ ਇੱਕ ਸ਼ੁਰੂਆਤ 35 ਤੋਂ 36 ਕਿਸਮ ਦੇ ਦਾ ਟੈਸਟ ਹੋਣੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਲਿਮਿਨਰੀ ਇਲਾਜ ਹੁੰਦਾ ਹਰੇਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਲੋੜ ਪੈ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨੂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਾਗਰਿਕ ਨੂੰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇੱਥੇ ਹੈ ਕੋਈ ਕੈਟਾਗਰਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸਰ ਕੈਟਾਗਰਾਈਜ਼ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਹਰੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਲਮੋਸਟ ਜਦੋਂ ਟੈਸਟ ਹੋ ਗਏ ਟੈਸਟ ਆਈਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਗਈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਕਿਸੇ ਇਲਾਜ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ लेकिन जो सरकार का फर्ज सीगा जिहड़ा दिल्ली सरकार ने नवाया ਹੋਰਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਵਾਇਆ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਹੀਂ ਨਵਾਇਆ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕ ਦੇਖੋ ਹਸਪੀਟਲਾਂ 'ਚ ਕਿੱਦਾਂ ਬੈਠ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਹ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸੁਪਰੀਮੋ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਹੈਲਥ ਮਾਡਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਮਹਿੰਗੇ ਤੋਂ ਮਹਿੰਗਾ ਇਲਾਜ ਇੱਥੇ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ ਜੀ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਸਕੇਗਾ ਕਿੰਨਾ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋਵੇ ਕੈਂਸਰ ਵਰਗੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਵੱਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਵੱਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆਇਡੈਂਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ
काफ़ी किस्म का जो जरूरत प्रीलिमिनरी इलाज है वह मिल जाएगा तुम्हें हरेक तरह का। खुद देखन आए, खुद चेकिंग करन आए, खुद का मॉडल देखन आए, ये एक वड्डी गल है। किसी सीएम का शुरुआत देखना आके सिर्फ जायजा लेने हले इनकी ओपनिंग सेरेमनी दूर है, लेकिन उस तो पहला इतने की सुविधा जो दी जा रही है तुसी देख सकते हो। फार्मासिटी है और सैंपल रूम डॉक्टर रूम जो है इतने बनाया गया, स्पैशली सैंपल लैन के रूम अलग बनाए गए ने, कंपाउंडर का दवाइया लैन का कमरा अलग बनाया गया, हरेक तरह की जो एक इतने तैयारी है वो मुकम्मल तरीके अंजाम देने की कोशिश की जा रही है। और तमाम जड़े आम आदमी पार्टी के नेता वड्डे नेता जिम्पा इतने पहुंचे हुए हैं, कैबिनेट मिनिस्टर वो पहुंचे हुए हैं, तो आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि लोगों के अंदर इन्हों नेता लोगों तक पहुँच बनाने का एक सीधा सीधा एक जरिया जो है वह बनाने की कोशिश की जा रही है। आम आदमी क्लीनिक नू एक बहुत वधिया एक बिकॉज एसी वगैरह सब लगाए गए हैं, आम आदमी जिहड़ा इतने इलाज कराने आए उन्होंने हले क्योंकि आप जिम्पा नाल जिहड़ी गल की कैबिनेट मिनिस्टर उन्होंने एक चीज़ साफ कही कि जिहड़े छोटे इलाज ने वो तुरंत मिलेंगे, वड्डे इलाज जिहड़े भी तरह ने कैंसर की बीमारी है या और वड्डी कोई बीमारी अगर नज़र आती है तो उन्होंने सिर्फ इतने सैंपल ले जाएंगे, टेस्टिंग कराई जाएगी, उन्होंने आइडेंटिफाई किया जाएगा, तो उस तो बाद अगे की किया जा सकता उस तो नैक्सट लैवल की गल होगी। लेकिन तैयार कर दिता गया है पंजाब सरकार वालों पहला आम आदमी क्लीनिक फेज 5 मोहाली विखे, तो ऐसी चीज़ का जो एक मुआयना कर जायजा लैंड जो है वह इतने पहुँचे हुए थे सीएम भगवंत मान साहब, उस तो बाद कैबिनेट मिनिस्टर वो इतने पहुँचे हुए हैं, एरिया के MLA वो इतने पहुँचे हुए हैं, आम आदमी पार्टी दे तमाम नेता वड्डे नेता वो इतने नज़र आ रहे हैं। और एक आम कोशिश लोगों नाल कनैक्ट करन दी आम आदमी पार्टी सूबे चाहे सिर्फ 4 महीने लगभग बीते, उस तो बाद हुण लोगों के बीच एक विश्वास क्योंकि बहुत सारे ऐसे वायदे किए गए थे, बहुत सारे प्रोमिस किए गए थे, दिल्ली मॉडल इतने दिखाने की पूरी कोशिश की जा रही है और दिल्ली मॉडल की तर्ज से ही मोहल्ला क्लीनिक जो उत्थे बनाए गए थे ऐसे आम आदमी क्लीनिक जो है वह बनाया गया, तो लोगों को कनैक्ट करने का लोगों के उत्ते अपने विश्वास एक जताने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। थोड़ी देर पहला भगवंत मान तस्वीर तुम दिखाई सी हूँ इसको निकल के जायजा लैके गए हैं, मीडिया नाल हल्की थोड़ी गल की उन्होंने एक चीज़ विश्वास जिताने की कोशिश कि लोगों दियां सहूलतों वास्ते सरकार हर वेले तैयार है तत्पर है। देखना होगा कि दिल्ली दे मॉडल नू क्या पूरी तरह पंजाब दे विच लागू कर पाएंगे भगवंत मान, क्या उसी डर से जिस तरीके दिल्ली काम चल रहा है उस तरीके नाल 75 क्योंकि 75 जिम्पा एक बार फिर बाहर आए हैं, जिम्पा नाल फिर एक बार कोशिश कराएंगे गल करन दी कि किस तरीके दी तैयारी। जिम्पा जी मेरे नाल ने इन्हां नाल एक बार जिम्पा जी कितना संतुष्ट है आज पंजाब दे मुख्यमंत्री ने पंजाब दे मुख्यमंत्री बहुत संतुष्ट गए इस करके संतुष्ट गए हैं लोगों जिस चीज़ की नियरेस्ट इलाज की लड़ पी मोहल्ला क्लीनिक सारे प्रोवाइड कर मोहल्ला क्लीनिक क्या किस किस तरीके की वर्किंग इतने दिखेगी जी आम आदमी पार्टी जो है किस तरीके आम आदमी लोगों कनैक्ट किस तरह करेगी है जी आम लोगों किस तरीके कनैक्ट करेगी पार्टी ये आम लोगों कनैक्ट हो गए तो मुख्यमंत्री जिस दिन शुरुआत करूंगे आम लोगों जिदा ऑलरेडी दिल्ली के एड्डा वड्डा प्रचार है सो ये लोगों को पता लग जाना पड़ोसियों सब को पता लग आवाज़ अपने आप पहुँच जानी इलाज हरेक आदमी को चाहिए डॉक्टर हरेक आदमी को नज़दीक चाहिए तुहानू भी चाहिए मनु भी चाहिए इस करके एक बेस्ट सर्विस जी है आप देखो जी काफ़ी हद तक जिन्हें सर्विस कवर हो चुकी हैं एड्डी बिल्डिंग सारिया होने कि सर्विस किन्ने इलाज होंगे कि हरेक किस्म का इलाज जो इनिशियली जरूरत पैंदा बंदे नूं स्टार्टिंग केस इलाज दी छोटे बुखार तो लै करके वड्डी बीमार तो लैके कि पेट दर्द है कि होर जिद्दे भी सानू इनिशियल बीमारियां लगता भी सानू कोई भगवंत मान पहुंचे थे कि क्या रिस्पोंस दे के गए हाँ जी भगवंत मान साहब आए थे सीएम साहब खुद बहुत अच्छा रिस्पोंस दे गए सारे जी देख के गए है कि किदां दी क्लीनिक तैयार हो रहा है।
ਇਹਦਾ ਮਾਡਲ ਇਹੋ ਸੇਮ ਮਾਡਲ ਰਹੇਗਾ ਹਰੇਕ ਜਗ੍ਹਾ ਆਲਮੋਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਡਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਜੀ ਨੇ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਰਹੇਗਾ ਚਲੋ ਸੇਮ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਹੀ ਮਾਡਲ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੂਰੇ ਸਟੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੂਰੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਅੰਦਰ 75 ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਆਮ ਕਲੀਨਿਕ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਲੀਨਿਕ ਜੋ ਹੈ 75 ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਬਾਨਗੀ ਪਰ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਣ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋਇਆ ਫੇਜ਼ 5 ਤੋਂ ਅੱਜ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਅੰਦਰ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਪੂਰੇ ਲੱਭੋ ਲਵਾਬ ਸ਼ਾਨੋ ਸ਼ੌਕਤ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੂਰੋਂ ਜੋ ਹੈ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਬੋਰਡ ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਲੋਗੋ ਲਗਾ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੂਰੀ ਤਮਾਮ ਸੁਵਿਧਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਫੇਜ਼ 5 ਮੋਹਾਲੀ अंदर बहुत वधिया जो है सिस्टम नाल कमरे पूरे रूम तैयार करके डॉक्टर के सिटिंग का अरेजमेंट बहुत वधिया तरीके तैयार किया गया लोग जो इत्थे आएंगे इलाज कराने वास्ते उन्हें सब तो पहले इत्थे आ करके एक जो पर्ची कटन का सिस्टम जो है उनके वास्ते डैस्क बनाया गया है उनका फस्ट डैस्क जो है वो इत्थे रिसेप्शन डैस्क वो बनाया गया है उस तो बाद डॉक्टर की पूरी एक सीट किस तरीके डॉक्टर दे रूम दे अंदर भी बकायदा एसी और सीटिंग और उस तो बाद चेक करना से पूरा बेड वो इत्थे लगा करके स्पेशल एक एक्स्ट्रा रूम जो है चेकिंग वास्ते वो बनाया गया फिर फार्मासिस्ट वास्ते भी एक रूम तुसीं देख सकते हो स्पेशल एक स्पेस दिता गया है ताकि अंदर बंदा कोई ना जा सके मरीज अंदर ना जाए दवाइयां जिहड़ियां वो इत्थे दित्तियां जाण तो ये पूरा जो अलमीरा वगैरह लगा करके इत्थे स्पेशली अलमारी जो है स्पेशल रखी गई है सिर्फ और सिर्फ दवाइयाँ रखने से तो बहुत सिर्फ एक हफ्ते भर का इंतजार तो इस तो बाद जो है इनकी शुरुआत जो है वो होंगी दिखेगी मनिया जा सकता है कि सीएम क्योंकि तो पहला एक आम आदमी पार्टी का क्लीनिक जो है वो स्टार्ट हो रहा है तो मनिया जा सकता है कि सीएम फिर इतने दोबारा आ सकते हैं तो उम्मीद है कि आम आदमी आम आदमी पार्टी फिर उस तरीके कनैक्ट कर पाएगी जो वायदे किए गए थे वो किसी न किसी ऐसी तरीके कवायदा जीतिया जा रही उन्होंने ही लोगों जोड़ पाएगी आम आदमी पार्टी कैमरामैन पंकज सुनील सरदाना चंडीगढ़।